Hi everyone. Today I want to talk about RBI aspirants and UPSC aspirants together. आज मैं दोनों की साथ में बात करने की कोशिश करूंगा. The question that a lot of aspirants, a lot of students have is whether RBI is the right plan B for me as a UPSC aspirant or not, or is it the right plan at all? That is also a question that can arise. क्या मुझे देना भी चाहिए और देना चाहिए तो why? Why should I be interested in giving RBI examination at all? बहुत सिंपल से इसके आंसर हैं और उस आंसर तक पहुंचने के लिए in order to reach to that answer, it's important that we try and understand the reasons behind whether you should or should not keep RBI as your plan A or plan B if you're a UPSC aspirant or if you're not a UPSC aspirant. तो स्पेसिफिकली मैं UPSC aspirants के पॉइंट ऑफ व्यू से पहले बात करूंगा एंड साइमल्टेनियसली ऑटोमेटिकली other students also who are planning or thinking about RBI examination can also understand whether it should be a plan in their consideration or not. So, kya kya reasons honge? First, try and have a look at yes, if yes, RBI should be your plan B, then why should it be your plan B if you are a UPSC aspirant? Sabse pehla jo point hai yahan par, if we are saying yes, it should be your plan B, wo aa jata hai opportunity to serve the nation. अब ये कहने के लिए बहुत बड़ी बात है और of course if you try and go and you know give this reason to someone or even the interview panel, they'll be like you're too idealistic, try and come out with more practical reasons. But ultimately हम लोग UPSC की तैयारी क्यों ही कर रहे हैं? बहुत सारे external reasons हो सकते हैं, status मिलेगा, गाड़ी मिलेगी, बंगला मिलेगा, we'll get all those things, we'll be able to make our parents proud, but ultimately deep inside, if the reason of serving the nation is not within you, then it will affect your preparation, it will affect your intentions of giving the examination. If you want to be going for the examination with a pure heart, it's very important that your intentions are right. And this is what is the most pure, most important intention that you can have. Opportunity to serve the nation. आप जो भी काम करते हो कहीं ना कहीं वो हमारे देश को कॉन्ट्रीब्यूट करता है, उसकी ग्रोथ में, डेवलपमेंट में. बट इंटेंसिटी डिफर्स. इफ यू आर वर्किंग इन द प्राइवेट सेक्टर, इवन देन यू आर सर्विंग द नेशन बाय प्रोवाइडिंग ऑल दोज टैक्सेस, बाय कॉन्ट्रीब्यूटिंग टू इकोनॉमिक ग्रोथ. ऐसा नहीं है कि आप कॉन्ट्रीब्यूट नहीं कर रहे, बट द इंटेंसिटी, द डेप्थ, द इम्पैक्ट दैट यू कैन हैव इज लेसर. उसको कंपेयर करें हम एक ब्यूरोक्रेट से, एक सिविल सर्विस एस्पिरेंट से, ऑफ कोर्स द अमाउंट ऑफ इंपैक्ट दैट ही और शी कैन हैव इज मच लार्जर. आपको ज्यादा अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी लोगों के लिए काम करने के लिए, अपने देश के लिए काम करने के लिए. एंड दिस इज वन रीजन व्हिच कैन आल्सो बी यूज्ड इफ यू आर थिंकिंग ऑफ प्रिपेयरिंग फॉर आरबीआई, या फिर आप अभी एक डायलेमा में हो कि करना भी चाहिए कि नहीं करना चाहिए. स्पेशली फॉर यूपीएससी एस्पिरेंट्स, आई फील इट्स अ वेरी गुड अपॉर्चुनिटी टू सर्व द नेशन इन अनदर फॉर्म. अब वो फॉर्म क्या है? वो फॉर्म है बैंकिंग की. नाउ 5 years बिफोर टुडे, इफ आई हैड सेड दिस, यू वुड हैव थॉट कि बैंकिंग इज जस्ट अ स्मॉल पार्ट ऑफ आवर लाइफ, ज्यादा यूज नहीं होता है. आई हार्डली गो टू द बैंक, आई हार्डली यूज माई अकाउंट, ज्यादातर मैं कैश में डील करता हूँ. बट लुक एट नाउ, लुक एट टुडे, मेजॉरिटी ऑफ आवर ट्रांजेक्शन आर हैपनिंग ऑनलाइन. अब हम लोगों ने वॉलेट यूज करना बंद कर दिया, कैरी करना बंद कर दिया. अगर उसमें होता है तो कार्ड होता है. Otherwise, it's a phone which is providing us all the money that we have in our banks. Pura access hum logo ko phone hi de raha hai. Wherever we go, if you don't have your wallet, the person in front of you says, UPI kar do. Right? That is the amount of impact that banking system, RBI, central bank can have on the nation. Har ek insaan ko wo chhu sakta hai. And you get an opportunity to do that. To be a part of that revolution which is literally happening in our country. So, ये एक बहुत important reason है हमारा. If you feel कि यार मैं RBI की तैयारी करूं ही क्यों, why should it be plan B for me? कुछ practical या फिर कुछ superficial reasons उठा लेते हैं. As an aspirant, will you be able to do it? Will you be able to manage it? वैसे reasons उठा लेते हैं. Overlapping with the syllabus. Whatever you cover in UPSC, majority of it will be used in RBI prep also. आपको बहुत छोटी सी ही चीजें हैं जो अलग से पढ़नी है, which are
a little bit technical in nature sometimes like finance and very generic in nature at other times like management. Kuch samay to nikalna padega. Of course, you are aspiring for a completely different organization than civil services, UPSC, Union Public Service Commission. So of course, you have to put an effort, but there is a major overlap between UPSC syllabus and RBI syllabus. And whatever you read for UPSC automatically comes handy for RBI, especially English writing, essay writing, descriptive writing, the way you attempt MCQs, wo sari skills aapki tone up ho jati hain when you prepare for UPSC. So wo RBI ki exam mein kahin na kahin kaam aayengi hi aayengi. Okay, ye ho gaya third reason, which is why I think you should have a plan B as RBI. And the fourth reason is reduced stress. आपको जबरदस्ती अपने आप को स्ट्रेस करने की जरूरत नहीं है. अपने आप अपनी लाइफ को टॉर्चर में कन्वर्ट ना करें. यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, सिविल सर्विसेज की प्रिपरेशन कर रहे हैं, साइमल्टेनियसली आई फील यू शुड हैव सम प्लान बी, प्लान सी, प्लान डी आल्सो. देयर इज नथिंग रॉन्ग इन गिविंग एन एग्जाम ऑफ आरबीआई, गेटिंग सेलेक्टेड एंड वर्किंग देयर. एंड साइमल्टेनियसली इफ यू वॉन्ट टू हैव हायर गोल्स इन लाइफ, प्रिपेयर फॉर यूपीएससी, यू कैन वेरी वेल डू इट. नोबडी इज स्टॉपिंग यू. बट ये मुझे लगता है साथ में करना चाहिए. स्ट्रेस लेवल कम होगा. You will go out and give exams. You will meet more people. You will have more opportunities. You won't have to wait for an entire year to give just one examination. You can have multiple exams in the meantime. That also boosts up your confidence. बहुत सारी चीजें होती हैं that automatically reduces your stress levels. बाल नहीं झड़ेंगे तुम्हारे मेरी तरह. तो it's very important कि आप ऐसे छोटे छोटे exams और overlapping exams, whether they are small or not, उनको लिखते रहें. It automatically helps tone up your preparation, improve your preparation of UPSC as well, along with these examinations. Ab ye to ho gaye reasons, yes, why you should have RBI as your plan B. Now you might think ki yaar nahi, mujhe to nahi karni RBI ki taiyari. What would be the reasons of not preparing for RBI? Kyun main nahi karna chahunga, kyun mujhe nahi karni chahiye? Sabse pehla basic reason hai double work, double effort. आप ऑलरेडी यूपीएससी में इतना एनग्रॉस्ड हो, यू डोंट वॉन्ट टू बी डिस्ट्रैक्टेड, यू डोंट वॉन्ट टू बी टेकन अवे फ्रॉम योर प्राइमरी गोल. योर प्राइमरी गोल इज टू क्लियर यूपीएससी सिविल सर्विसेज. आप नहीं चाहते कि आपका काम डबल हो, आपको डिस्ट्रैक्शन हो, विच कैन हैव एन इम्पैक्ट. ओके, इफ यू फील दैट दिस हैपन्स विद यू, देन यू कैन डिसाइड नॉट टू हैव आरबीआई एज योर प्लान बी. इफ यू फील दैट यू कैन मैनेज इट. Now, it's a very personal thing because some students are able to manage it well. Some students find it distracting and are not able to manage it at all. If you feel that you lie on the right hand side or left hand side, whatever it is, you can decide accordingly. Okay. क्योंकि ये बहुत personal सा एक experience होने वाला है. कुछ students को distraction feel होगा, कुछ को नहीं होगा. कुछ को होगा and they'll be able to manage it over time. कुछ को होगा and they will not be able to manage it over time. So you have to figure it out for yourself. If you are facing the problem of distraction and double work or not. Okay. एक बहुत बड़ा reason है जो मैंने सोचा, and that is our ego. जब हम start करते हैं UPSC की preparation, तो हमारे दिमाग में होता है I must prepare only for UPSC, only for civil services. और exam की तरफ मैं देखूंगा ही नहीं, whether it is state services, whether it is anything else, I'm not going to be concerned. मेरा एक ही टारगेट है, मैं उसी पे फोकस करूंगा. और सब तो बेकार है नौकरियां, करूंगा तो मैं यही करूंगा. नाउ दैट इज नॉट आवर कॉन्फिडेंस स्पीकिंग एट टाइम्स, दैट इज आवर ईगो एंड अनअवेयरनेस स्पीकिंग. तो उससे आगे बढ़ के देन ट्राई एंड फिगर आउट वेदर यू वॉन्ट टू प्रिपेयर ओनली फॉर सिविल सर्विसेज एंड नॉट फॉर स्टेट सर्विसेज एंड आरबीआई, और वेदर इट वॉज जस्ट योर ईगो एंड योर डिसीजन कि मैं करूंगा तो यही करूंगा, नहीं तो कुछ और नहीं करूंगा, कुछ और देखेंगे अगर नहीं हो पाएगा तो. वेदर इट इज दैट और वेदर इट इज अनअवेयरनेस अबाउट द एग्जामिनेशंस और वेदर इट इज एनीथिंग एल्स. नॉर्मली व्हाट आई हैव नोटिस्ड इज इट इज ईगो अमंग अस एज एस्पिरेंट्स कि यार मैं दूंगा तो यही वाला एग्जाम दूंगा, नहीं तो और कोई नहीं दूंगा, फिर कुछ और करेंगे, मैं छोटे एग्जाम्स नहीं दूंगा. राइट, उससे आगे बढ़े, देन यू विल फाइंड द रियल रीजन. एंड द लास्ट रीजन दैट यू माइट हैव फॉर नॉट राइटिंग आरबीआई or not taking it as your plan B is lack of awareness. हमें पता ही नहीं होता है. To be very honest, a lot of UPSC aspirants who are writing it for the first time, second time, do not know about RBI examination. उनको पता ही नहीं है RBI के exam के बारे में.
बाय द टाइम दे गेट टू नो अबाउट आरबीआई एग्जाम देव ऑलरेडी एग्जॉस्टेड ईदर देयर अटेम्प्ट्स ऑफ यूपीएससी और देव ऑलरेडी एग्जॉस्टेड देमसेल्व्स। तो फिर उनके अंदर वो एनर्जी नहीं रहती है आरबीआई एग्जाम को निकालने की या देने की, थक चुके होते हैं। आई वुड रिकमेंड कि फर्स्ट अटेम्प्ट में ही अलॉन्ग विद यूपीएससी यू शुड गिव सम टाइम टू आरबीआई एग्जाम, उसका सिलेबस को कवर करो, ओवरलैपिंग एरियाज ढूंढो, उनको प्रिपेयर करो एंड राइट द एग्जाम एज वेल। योर यू विल गेट अ गुड सपोर्ट, यू विल गेट गुड कॉन्फिडेंस, यू विल गेट अ गुड पॉजिटिव डिस्ट्रैक्शन, बिकॉज आप खाली पूरे साल यूपीएससी के लिए नहीं पढ़ोगे, बाल नहीं झड़ेंगे, यू विल बी एबल टू फोकस ऑन स्मॉलर टारगेट्स एज वेल। दो महीने बाद आरबीआई एग्जाम है, पहले इस पर फोकस कर लेते हैं। इफ आई गेट थ्रू दिस और बाई राइटिंग दिस आई विल गेट सम कॉन्फिडेंस, एट द सेम टाइम आई विल बी एबल टू प्रिपेयर बेटर फॉर यूपीएससी एज वेल। तो ये बहुत सारी चीजें आप साइमल्टेनियसली मैनेज कर पाओगे इफ यू प्रिपेयर फॉर बोथ आरबीआई एंड यूपीएससी टुगेदर। कोई डाउट्स हैं, इफ यू हैव एनी मोर पॉइंट्स दैट यू कैन थिंक ऑफ वेदर व्हाई यू आर थिंकिंग ऑफ नॉट प्रिपेयरिंग फॉर आरबीआई अलॉन्ग विद यूपीएससी, और व्हाई यू आर थिंकिंग एंड प्रिपेयरिंग फॉर आरबीआई अलॉन्ग विद यूपीएससी, व्हाई हैव यू टेकन इट एज अ प्लान बी, यू कैन राइट इट इन द कमेंट सेक्शन बिलो। आई विल बी वेरी हैप्पी टू गो थ्रू देम एंड प्रॉब्ली इनकल्केट देम इन माई फ्यूचर वीडियोज एज वेल। आई विल सी यू वेरी वेरी सून। इफ यू हैव एनी क्वेश्चंस यू कैन रीच आउट टू मी, यू ऑल नो द वेबसाइट, और वेबसाइट पे जाके आराम से आप मुझ तक रीच आउट कर सकते हो बाय कॉलिंग मी। द नेम ऑफ द वेबसाइट इज www.anujjindal.in। आई विल सी यू वेरी वेरी सून, टिल देन ऑल द बेस्ट, टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।